इस पीसी को हमने बिल्ड किया था मिस्टर अली के लिए और ये बिलोंग करते हैं गुवाहाटी आसाम से। और ये पीसी जो हमने बिल्ड किया था 80,000 का। और आपने इंट्रो पर देख ही लिया कि इसका लुक कैसा था, व्हाइट एंड ब्लैकिश इसका थीम था। अली ने जो है परफॉर्मेंस के साथ साथ उन्होंने एक गुड लुकिंग भी जो है माइंड में रखा था और आपके सामने है इसका लुक बहुत ही तगड़ा वाला लुक था। क्या तो अभी मैं आपको बता देता हूँ कि इनके सिस्टम पर जो हमने कौन से कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए थे। अगर मैं बात करूँ मदरबोर्ड की, मदरबोर्ड हमने इसमें इस्तेमाल किया था गीगाबाइट का B760M DS3HAX DDR4 मदरबोर्ड जो कि Wi-Fi 6 के साथ में आता है। USB पोर्ट्स की बात करूं टोटल जो है 6 USB पोर्ट्स इसमें दे दिए गए हैं और एक जो है C पोर्ट इसमें अवेलेबल है। और अगर मैं इसकी लैंप पोर्ट की बात करूं तो 2.5 GB पर सेकंड का जो है इसमें लैंप पोर्ट दे दिया गया है। और ये मदरबोर्ड जो है बेसिकली 13 जनरेशन को भी सपोर्ट करता है। अगर इन फ्यूचर में अली 13 जनरेशन का भी प्रोसेसर इसमें इस्तेमाल करना चाहता है तो आराम से जो है इसमें 13 जनरेशन का भी प्रोसेसर जो है इसमें लगा सकता है। और मैं नेक्स्ट बात करता हूं प्रोसेसर की। प्रोसेसर जो हमने इसमें इस्तेमाल किया था इंटेल का कोर i5 12 जनरेशन का प्रोसेसर जो कि 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स के साथ में आता है। और अगर मैं इसकी मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो वो है 4.4 गीगाहर्ट्ज। और उसके बाद मैं नेक्स्ट बात करता हूं एसएसडी के। एसएसडी जो है हमने इसमें इस्तेमाल किया था क्रूशियल की P3 प्लस जो कि 500 GB के एसएसडी है और बहुत ही स्पीड है और ये न्यू एसएसडी है। और उसके बाद मैं नेक्स्ट बात करता हूं लिक्विड कूलर की। लिक्विड कूलर हमने इस्तेमाल किया था डीप कूल का गैमिक सीरीज का LE500 240 mm फैन के साथ में आता है और ये जो है 6 कलर लिक्विड कूलर है। और अली ने जो है रैम भी व्हाइट एडिशन ही सिलेक्ट किया था जो कि XPG की Spectrix D50 जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज की स्पीड पर आती है और ये भी जो है RGB रैम से। और पावर सप्लाई हमने इसमें इस्तेमाल किया था कूलर मास्टर का MWE ब्रोंज V2 650 वाट का पावर सप्लाई इसमें इस्तेमाल किया था। अगर मैं कैबिनेट की बात करूं तो कैबिनेट हमने जो है इसमें इस्तेमाल किया था डीप कूल का मैट्रिक्स 55V3। इसमें जो है आपको तीनों मदरबोर्ड सपोर्ट हो जाएंगे, ATX माइक्रोटेक्स और मिनी ITX तीनों मदरबोर्ड जो आराम से इसमें सपोर्ट हो जाएंगे। और हमने जो है इसमें ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल किया था Inno3D का Twin X2 GeForce RTX 3050 8GB का ग्राफिक्स कार्ड जो हमने इसमें इस्तेमाल किया था। तो एक 80,000 की बजट पर जो है अगर आप लुक वाइज भी देखेंगे और परफॉर्मेंस वाइज भी देखेंगे तो बहुत ही अच्छा जो है अली ने पीसी बिल्ड करवाया है। जो हर एक कंपोनेंट जो भी सिलेक्ट किए थे वो पूरे अली ने ही सिलेक्ट किए थे और ओवरऑल जो है इसका लुक बहुत ही तगड़ा वाला लुक था। और जैसे मैंने आपको बता दिया कि अली जो है बिलोंग करते हैं गुवाहाटी आसाम से, राइट। सो वहां से जो है उन्होंने हमारे ऊपर ट्रस्ट करके पीसी बिल्ड करवाया। तो अगर आप में से भी ऐसे कोई लोग हैं जहां से भी आप बिलोंग करते हो, अगर आपको एक जेन्युइन प्रोडक्ट और आपने इस वीडियो पर ऑलरेडी देख लिया कि हर एक चीज का जब भी हम सील को ओपन कर रहे हैं तो उसका हमने वीडियो बनाया है, राइट। सो उस तरीके से अगर आप भी पूरा आपको सिक्योरली पीसी बिल्ड करवाना है तो आपके लिए जो है एजेस सर्विसेज अवेलेबल है। इस नंबर पर जो आप कॉन्टैक्ट कर लेना 7892961747। ये हमारे जो है ऑफिस का नंबर है। यहाँ पर अगर आप व्हाट्सएप में भी सिंपली मैसेज भी सेंड करेंगे तो आपको जो है वहाँ पर कोटेशन मिल जाएगा। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक बार कोटेशन पूछने के बाद फिर हमारे तरफ से आंसर नहीं आएगा, ऐसा कोई नहीं है। हम आपको प्रॉपर्ली गाइड करेंगे और अगर आपके कुछ भी डाउट्स से कुछ भी चेंजेस करना है कंपोनेंट्स में तो कोई भी हमको प्रॉब्लम नहीं है। इवन आप हमसे जो है 100 बार भी कुछ चेंजेस करने के लिए बोलेंगे तो हम जो है आपको चेंजेस करके दे देंगे। और अली जी हमसे पिछले 20 डेज से जो जुड़े हुए हैं, उनके जो भी डाउट्स थे, जो भी चेंजेस करना था, पूरा बात करके जो फाइनली हमने इस पीसी को बिल्ड करवाया है। तो सेफली आपको पीसी बिल्ड करवाना है एकदम सिक्योरिटी के साथ में, तो ये सर्विसेज ही हैं। अगर आप में से भी ऐसे कोई लोग हैं जो मुझे एडवाइस देना चाहते तो मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर से बता देना ताकि मैं नेक्स्ट टाइम जब हम पीसी बिल्ड करेंगे तो उसमें जो हम उसको इंप्लीमेंट कर दें। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय। Traveler